समाज बंधुओं, जय श्री राधे माता की। समय की योग्यता के अनुसार हमारे प्रजापत समाज में भी हर प्रकार के क्षेत्र में जागृति का समीकरण बहुत कम है, जो आज के युवा के लिए चिंता का विषय है। मैं समाज के नेता, अध्यक्ष, गणमान्य बुजुर्गों, समाज के सक्रिय युवा जोश को निवेदन करता हूं कि समाज को एकजुट करने के लिए अपनी सक्रिय भूमिका धरातल पर निभाए। आने वाली 13 अक्टूबर 2019 को नागौर की धरातल पर आप जरूर पधारे। समाज की एकता का जज्बा देखे। इस आम सभा का उद्देश्य मैं पहले भी बता चुका था और भी बताता हूँ। इस आम सभा में हमारे समाज में आए दिन अन्याय व अत्याचार होते हैं। इस अन्याय के बारे में प्रशासन भी हमारी कोई सुनवाई नहीं करता है। इस सिलसिले में खुले मंच पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। हमारे साथ अन्याय होता है और हमें न्याय क्यों नहीं मिलता है, किस कारण नहीं मिलता, इस बारे में चर्चा होगी। मैं आपसे भी निवेदन करता हूँ कि इस आम सभा में अपने क्षेत्र में समाज बंधुओं को जागरूक करें 13 अक्टूबर को नागौर आने के लिए। इस आम सभा में आप अपनी योग्यता अनुसार तन मन धन से सहयोग समर्थन जरूर करें। इस आम सभा के मुख्य संयोजक आप समाज बंधु हो। ये आम सभा किसी व्यक्ति विशेष की न होकर संपूर्ण कुमार समाज की हैं। इस आम सभा में जिन बच्चों ने शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे अंक लाकर माता पिता व समाज का नाम रोशन किया है, ऐसे बच्चों का सम्मान भी किया जाएगा। इसलिए आपसे निवेदन है कि ऐसे बच्चों को जरूर सूचना दें, जरूर जागरूक करें और इसकी सूचना संगठन के सक्रिय कार्यकर्ताओं को भी जरूर दें। हमारे समाज में हम हर प्रकार के क्षेत्र में पीछे हैं। कारण क्या है? आपसी मनमुटाव, आपसी फूट, एक दूसरे को नीचा दिखाना। सोशल मीडिया पर आए दिन एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हम बेशर्मी की हदें पार कर लेते हैं। इससे समाज में बड़पन न घटता है, सिर्फ बढ़ता है। इसलिए मैं निवेदन करता हूं कि आप 13 अक्टूबर को नागौर आए, औरों को बुलाए, आप भी आए और इस संगठन का अकाउंट भी खुल सका। इसलिए अपनी योग्यता अनुसार अपनी मेहनत की कमाई का कुछ अंश संगठन खाते में जरूर दे। अगर कोई समाज बंधु रोकड़ सहयोग देना चाहता है तो भी संगठन के सक्रिय कार्यकर्ताओं को देकर संगठन की रसीद अवश्य प्राप्त करे। यह आम सभा किसी दिखावे के लिए नहीं, समाज की पुरजोर मांग के अनुसार हो रही है। किसी को नीचा दिखाने के लिए आम सभा नहीं हो रही है। यह आम सभा भारत के संपूर्ण कुमार समाज के संगठनों के साथ निभाई जाएगी। इसलिए मैं भारत के संपूर्ण संगठनों के पदाधिकारियों से निवेदन करता हूँ, आप भी संगठन में जरूर पधारें। आपका स्वागत है। इस आम सभा में आपकी हर प्रकार की सुविधा का विशेष ध्यान दिया जाएगा। धन्यवाद। राम राम सा।